नमस्ते, मैं हूँ छोटू तंती। आपको मेरा सुंदर संसार यूट्यूब चैनल को सभी को स्वागत एंड अभिनंदन। आज हम एक शानदार वीडियो शुरू करने वाले हैं। हम इसी वीडियो में इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स का जो फोनिक साउंड्स है, इस फोनिक साउंड्स को हम डिस्कशन करेंगे। तो वही बात है कि हम सभी तो इंग्लिश अल्फ़ाबेट जानकारी होगा सभी को, जो कि ABCD इसी तरह से Z तक हम सभी ने सीखे हुए हैं। लेकिन आज का इस वीडियो में हम फोनिक साउंड्स जो होता है इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स का फोनिक साउंड, इसी को हम डिस्कस करेंगे। तो इसी तरह एजुकेशनल वीडियो पाने के लिए हमारा सुंदर संसार यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन से ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन करने के लिए मत भूलिए। तो आइए ना, हम शुरू करते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स का फोनिक साउंड्स का इस शानदार वीडियो। इस फोनिक साउंड का ज़रूरत क्या है? देखिए, आज का डेट में, आज का दिन में English is most important for all, for everybody. So, अच्छा तरह इंग्लिश सीखने के लिए फोनिक साउंड का ज़रूरत होता है। जो हमारा रीजनल लैंग्वेज है, आंचलिक भाषा है, आंचलिक भाषा और इंग्लिश लैंग्वेज का कॉम्बिनेशन अच्छा तरह से हम कर सकते हैं और बच्चे को उसी का प्रॉब्लम नहीं होगा। सो इफ यू वांट टू इंग्लिश फ्लुएंटली, सो फोनिक साउंड इज मोस्ट नेसेसरी टू ऑल। करेंगे आज का इस अल्फ़ाबेट्स का फोनिक साउंड का सेशन से। देखिए, वो है अल्फ़ाबेट्स का नेम है और लेटर का नेम है ए कैपिटल ए स्मॉल ए, बट फोनिक साउंड इज ए। फोनिक साउंड इज ए बी, बट उनका फोनिक साउंड बॉ। लेटर का नाम सी, बट फोनिक साउंड इज क। ये है डी और फोनिक साउंड है डॉ। ये है ई, फोनिक साउंड है ए। ये है एफ, फोनिक साउंड है फ। ये है जी, फोनिक साउंड है ग। लेटर का नेम है एच और फोनिक साउंड है हा। देन लेटर का नेम है आई और फोनिक साउंड है ई। लेटर का नाम है जे, फोनिक साउंड इज जो। लेटर का नेम है के और फोनिक साउंड इज क। लेटर का नेम है एल और फोनिक साउंड इज ल।